Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين احمدیوں پر خاص طور پر پاکستان میں سختیاں تو اس وقت سے روا رکھی جا رہی ہیں یا ان پر زمین تنگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جب سے کہ احمدیوں کو اسمبلی نے 1974 میں غیر مسلم قرار دینے کے لیے قانون پاس کیا تھا اور پھر جنرل ضیاء الحق نے اپنی آمریت کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اس قانون کو مزید سخت کیا یہ کہتے ہوئے کہ یہ احمدی وہ احمدی تو نہیں کہتے قادیانی یا مرزائی کہتے ہیں جن کی کوئی حیثیت نہیں جن کے خلاف ہم نے قانون پاس کیا انہیں اپنے میں سے اپنے دوم میں امت مسلموں میں سے باہر نکالا انہیں کہا کہ تم اپنے آپ کو غیر مسلم کہو انہیں کہا کہ تم نے کلمہ نہیں پڑھنا انہیں کہا کہ تم نے کسی کو السلام علیکم نہیں کہنا انہیں کہا کہ تم نے کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی جس سے معمولی سا بھی اس بات کا اظہار ہو کہ تم مسلمان ہو لیکن تم پھر بھی ان تمام چیزوں سے باز نہیں آ رہے تو پھر تم پھر وہی باتیں اور عمل کر رہے ہو جو ایک سچے اور پکے مسلمان میں ہونی چاہیے اس لیے ہم تمہیں یا تو قید و بند کی سزا دیں گے یا تمہیں اس آرڈیننس کی نافرمانی میں اپنے آپ کو حضرت خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح منسوب کرنے کی وجہ سے تختہ وار پر لٹکائیں گے تمہیں پھانسی دیں گے تمہیں اتنی ہمت کہ اتنی تھوڑی تعداد میں ہونے کے باوجود اکثریت کے دلوں کو اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر زخمی کرو بس یہ خلاصہ ہے پاکستان میں احمدیوں کے ساتھ سلوک اور قانون کا یہ جو کچھ احمدیوں کے متعلق کہتے رہے اور جو احمدی اقلیت کا نعرہ لگا نعرہ یہ لگا کر احمدیوں کو اپنے ایمان سے ہٹانے کی کوشش کرتے رہے اور کر رہے ہیں یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے مذہب کی تاریخ میں یہی کچھ دیکھنے کو ملتا ہے ہر زمانے کے فرعون نے اپنے وقت کے انبیاء اور اللہ والوں کو یہی کچھ کہا ہے قرآن کریم کا یہ مضمون آج بھی جاری ہے جس میں فرعون نے کہا تھا کہ ان ہؤلاء لشرذمۃ قلیلون وانہم لنا لغائظون یہ اعلان کرتے ہوئے کہ یقین یہ لوگ ایک کم تعداد
फकीर जमात है, और इसके बावजूद ये जरूर हमें तैश दिलाकर रहते हैं। बस हम अहमदी तो जब इस मुखालफत को देखते हैं तो ईमान ताजा होते हैं कि अंबिया की तारीख दोहराई जा रही है। हम बेशक आज थोड़े हैं और दुनिया की नजर में कोई हैसियत नहीं रखते, हमारे पर तैश होने इसलिए नहीं आता कि हम कोई गुनाह कर रहे हैं या बड़ा जुर्म कर रहे हैं, हम कोई कानून तोड़कर मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, हम कानून की पाबंदी ना करके लोगों के हकूक सल्ब कर रहे हैं, हम किसी किस्म की दहशतगर्दी कर रहे हैं। हमारे पर तैश उन्हें इसलिए आ रहा है कि हम क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क़ो वफा का रिश्ता निभा रहे हैं, हम क्यों क्योंकि वतन की मोहब्बत में अमन का मुजाहरा कर रहे हैं, हम अल्लाह की मखलूक के हकूक सलब और पामाल क्यों नहीं कर रहे, हम क्यों उस दहशतगर्दी का हिस्सा नहीं बनते जिसने मुल्क में जुल्म व बर्बरियत का बाजार गर्म किया हुआ। बस हमारा उन्हें यही जवाब है कि हम इस जमाने के इमाम आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक़े सादिक और आपकी पेशगोइयों के मुताबिक आने वाले मसीह माऊद और महदी माऊद को मानने वाले हैं, जिसने दुनिया में आकर अपने आका व मुता की सुन्नत को जारी करते हुए दुनिया को मोहब्बत, प्यार, अमन, आश्ती और सुलह के असलूब सिखाने से। बस जब हम इस इमाम-ओ-ज़मान की बैत में आकर ये सब कुछ कर रहे हैं तो अपने आका और सैयद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का हक अदा करने की कोशिश कर रहे हैं, वो नमूने कायम करने की कोशिश कर रहे हैं जो कुरूने उला के मुसलमानों ने किए थे। हमें ये जरूरत और मौत की आंखों में आंखें डालकर खड़े होने का हौसला उस जरीउल्लाह ने दिया है जिसे इस जमाने में इस्लाम की नशत सानिया के लिए अल्लाह ताला ने भेजा है। हमें अपनी जिंदगियों से ज्यादा अपने ईमान की हिफाजत करने का हौसला आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस आशिक़े सादिक ने दिया है जो सुरैया से जमीन पर ईमान लेकर आया है। बस हम जब हर किस्म की कुर्बानियों के लिए तैयार हैं, इस बात का सही इदराक रखते हुए तैयार हैं कि हम उस इमाम के मानने वाले हैं जिसको अल्लाह ताला ने फरमाया कि जरीउल्लाह फी हुलूलिल अंबिया, रसूल खुदा है तमाम नबियों के पैराए में। फिर इब्राहिम ने अम्दिया हिस्सा पंजम में इसकी वजाहत करते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इस वहीए इलाही का मतलब ये है कि आदम से लेकर अखीर तक जिस कदर अम्बिया अलैहिस्सलाम खुदा ताला की तरफ से दुनिया में आए हैं, ख्वाह वो इसराइली हैं या गैर इसराइली, उन सब के ख़ास वाक़ियात या ख़ास सिफात में से इस आजिज़ को कुछ हिस्सा दिया गया है, और एक भी नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसके ख़वास या वाक़ियात में से इस आजिज़ को हिस्सा नहीं दिया गया। हर एक नबी की फितरत का लक्ष्य मेरी फितरत में है,
इस पर खुदा ने मुझे इत्तला दी है। बस जब तमाम नबियों में से आप अलैहिस्सलाम को हिस्सा मिला है तो बाद मुखालफाना वाकयात भी उन्होंने ब्याह की तारीख के आपके साथ और आपकी जमात के साथ होने थे, लेकिन ये मुखालफाना कार्रवाइयाँ या कानून साजियाँ बस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम जमात का कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते, क्योंकि इसके साथ ही अल्लाह ताला ने उन फतुहात की भी खबर दे दी, उन कामयाबियों की भी खबर दे दी जो अंबिया को मिली, बल्कि उससे बढ़कर कामयाबियों की खबर दी और फरमाया आपको एक जगह आपको एक इल्हाम में कि बुशरा लका या अहमदी, तुझे बशारत हो ऐ मेरे अहमद। बस ये कानून, ये सख्तियाँ, ये जुल्म मसीह मौऊद की जमात की तरक्की को रोक नहीं सकते। अंजामकार फतुहात के दरवाजे खुलने की अल्लाह ताला ने आपको ही खबर दी है। वो एक दौर में से गुजरना पड़ रहा है, बाज़ जगहों पे ज़्यादा सख्ती है और मुतअद्दिद बार और मुख्तलिफ पैरायों में यह खुशखबरी दी है। अपनी किताब आसमानी फैसले में आप फरमाते हैं कि खुदा ताला ने मुझे मुखातब करके साफ लफ्जों में फरमाया है कि अनल फत्ताह अफ्ताह लका तरा नसरन अजीबा अजीबों व यखिरूना अलल मसाजिद रब्बना अग़फिर लना इन्ना कुन्ना खातिन, यानी मैं फताह हूँ तुझे फतह दूंगा, एक अजीब मदद तू देखेगा और मुनकर यानी बाज इनके जिनकी किस्मत में हदायत मुकद्दर है अपने सजदा गाहों पर गिरेंगे ये कहते हुए कि ऐ हमारे रब हमारे गुनाह बख्श कि हम खता पर थे। फिर आपका एक इल्हाम है कि लकल फतो व लकल गलबा, कि तेरे लिए फतह है और तेरे लिए गलबा। बस जिन मुश्किलात और जमात के खिलाफ कार्रवाइयों और कानून साजियों से ख़ास तौर पर पाकिस्तान की जमात और फिर इंडोनेशिया मलेशिया की जमातें या बाज और मुस्लिम ममालिक की जमातें गुजर रही हैं, इनके पीछे इससे ज़्यादा कामयाबियों और फतुहात की नवीद और खुशखबरियाँ हमें अल्लाह ताला दे रहा है जिनसे हमारे मजलूम अहमदी गुजर रहे हैं। अल्लाह ताला के फजल से जो ईमानी जरूरत ज़माने के इमाम ने हमें दी है वो इन जुल्मों और तंगियों को ज़रा भी खातर में नहीं लाती। अगर कोई और दुनियावी जमात होती तो इन जुल्मों की वजह से कब की जालिमों के आगे घुटने टेक चुकी होती या मुनाफकाना रवैया अपना रही होती, लेकिन अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया ना सिर्फ जुल्म का मुकाबला कर रही है बल्कि तमाम तर नामसाद हालात के बावजूद तरक्की की राह पर गामजन। अगर कोई अकल रखने वाला हो, इंसाफ पसंद हो, तो उसके लिए यही दलील इस जमात के खुदा ताला की तरफ से होने के लिए काफ़ी और होनी चाहिए। जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इल्हाम फरमाया जो मैंने पढ़ा था अभी कि एक वक्त आएगा कि जब इन्हीं में से जो इस वक्त नाम निहाद मुल्ला के ज़ेरे असर या उसके खौफ के ज़ेरे असर या कानून के खौफ से हक को नहीं पहचान रहे अपनी सजदा गाहों पर गिरकर खुदा ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हुए आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस आशिक़े सादिक से वाबस्ता होने में फख्र महसूस करेंगे और जो बदफितरत हैं वो अपने अंजाम को
इस तरह देखेंगे या वो दुनिया के लिए इस तरह इबरत का निशान बनेंगे जिस तरह पहले नबियों के मुखालफीन और हक के मुखालफीन बनते रहे, जिसका कुरान करीम में कई जगह जिक्र आया है। अल्लाह ताला कुरान करीम में एक जगह फरमाता है कि अवलम यसीरू फिल अर्द फयंजुरू कैफा काना आकिबतुल्लज़ीना कानू मिन कबले हैं कानूहुम अशद्दा मिन्हुम कुव्वतं व आसारन फिल अर्द فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. क्या उन्होंने जमीन में सैर नहीं की कि वो देख लेते कि उन लोगों का अंजाम कैसा हुआ जो उनसे पहले थे, वो उनसे कुव्वत में और ज़मीन में निशानात छोड़ने के लिहाज से ज़्यादा शदीद थे, बस अल्लाह ने उनको भी उनके गुनाहों के सबब पकड़ा और उन्हें अल्लाह से बचाने वाला कोई ना था। ये इसलिए हुआ कि उनके पास उनके रसूल खुले खुले निशानात लेकर आते रहे, फिर भी उन्होंने इनकार कर दिया, बस अल्लाह ने उनको पकड़ लिया। यकीनन वो बहुत ताकतवर और सजा देने में सख्त है। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के जिन इनामात का मैंने जिक्र किया है, ये कोई अपनी तरफ से कोई दावा नहीं था, ये इनामात थे कि अल्लाह ताला मेरे साथ है और मुझे उसने फतवात की खबर दी है। अल्लाह ताला की तरफ कोई बात मंसूब करना बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को नहीं बख्शता जो अल्लाह ताला की तरफ बात मंसूब करें और गलत बात मंसूब करें। बस जब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के साथ खुदा ताला की तादाद को हम देख रहे हैं, तो यकीनन ये सब बातें इस यकीन पर हमें मजीद कायम करती हैं कि अल्लाह ताला जिस तरह आपके ज़माने में आपके साथ था और आपकी ताईद फरमाता रहा, आइंदा ज़माने में भी फरमाता रहेगा और आज भी फरमा रहा है अल्लाह ताला के भरोसे। और आज भी हकायक और वाकयात इस बात की ताईद कर रहे हैं कि अल्लाह ताला अपनी ताईदात से नवाज रहा है। हाँ, जैसा कि इनायात से जाहिर है, मुखालफीन और अम्बिया मुखालफीन अम्बिया और इलाही जमातों पर जुल्म करने वालों को खुदा ताला एक मुद्दत तक छूट देता है, फिर एक रोज़ ज़रूर पकड़ता है। बस जब अल्लाह ताला की पकड़ आती है तो फिर कोई कुव्वत, कोई ताकत, कोई अददी अक्सरियत काम नहीं आती। आज अहमदियों पर सख्तियाँ वारद करने वाले और कानून बनाने वाले और कशकोल पकड़वाने वाले या नाउज़ुबिल्लाह अहमदियत के कैंसर को ख़त्म करने वालों के पास तो थोड़ी सी ताकत है, जिनको अल्लाह ताला जब ख़त्म करना चाहे तो उनको पता भी नहीं लगना। जिनकी मिसालें अल्लाह ताला ने दी हैं, जिनको अल्लाह ताला ने ख़त्म किया है, वो तो बहुत दौलत रखने वाले थे। इनकी तो अपनी दौलत, इन लोगों की तो जो आज हम पर जुल्म कर रहे हैं, इनकी अपनी दौलत भी नहीं है। गैर कौमों की तरफ मुल्क चलाने के लिए, कर्जे के लिए देखते हैं। बस सोचने का मुकाम है कि हमारे हुक्मरानों के लिए भी और अवामुन्नास के लिए भी के लाशऊरी तौर पर जुल्म करके, जुल्म का साथ देकर अल्लाह ताला के भेजे हुए को अपनी हर तहरीर और सरकारी कागज़ में गालियां देकर, क्योंकि पाकिस्तान में आज कोई ऐसा कागज़ नहीं है जिस कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट बनाना हो, कोई सनद लेनी हो, कोई चीज़ करनी हो, कहीं दाखिला लेना हो, कोई ऐसा कागज़ नहीं जिस पर
मसीह अलैहिस्सलाम के खिलाफ गन लिखा हुआ ना हो और कहा जाएगा अगर तुम मुसलमान हो तो इस पर दस्तखत करो। बाजारों और दफ्तरों या पार्कों में बड़े बड़े रिलीज गालियों के पोस्टर लगाकर ये सब लोग बहुत बड़े गुनाह के मुर्तकिब हो रहे हैं। जो खामोश हैं वो भी लाशौरी तौर गुनाह के मुर्तकिब हो रहे हैं, या शराफत खत्म हो गई है, या खुदा ताला पर यकीन नहीं रहा। गलत रंग में अहमदियों पर मुकदमे कायम करके ऐसे अमल के मुर्तकिब हो रहे हैं जो अल्लाह ताला की नजर में यकीनन नापसंदीदा है। अल्लाह ताला तो फरमाता है कि तुम दुश्मन से भी अदल से काम लो, उन लोगों से भी इंसाफ करो और जुल्म ना करो जिन्होंने तुम पर जुल्म किया। लेकिन इसके बरक्स इन लोगों के अमल क्या है, बिल्कुल ही उलट। अल्लाह ताला फरमाता है कि झूठ शिर्क है, और शिर्क एक ऐसा नजस और चीज है और गुनाह है जो अल्लाह ताला नहीं बख्शता। लेकिन इनकी अपनी हालत क्या है, इनके तकवा और नेकी और अल्लाह और रसूल के नाम को ऊंचा करने की हकीकत तो हम रोज मुशाहदा करते हैं। अहमदी तो एक वाक्या मैं आपके सामने पेश करता हूं जिससे जाहिर हो जाती है इनकी हकीकत। गुज़श्ता दिनों एक अहमदी पर झूठा मुकदमा कायम किया गया, कत्ल के मुकदमे में उसको मुलव्वस किया गया। जब उसको लोगों उसको बताया गया, समझाया गया कि ये गलत है, तुम ये क्या जुल्म और ज्यादती कर रहे हो, तो उन्होंने कहा, मुद्दईयान ने जिन्होंने मुकदमा कायम किया था मौलवियों के जरिए से, कि हमें पता है ये गलत है और ये बेकसूर है, मासूम है, लेकिन ये अहमदी है इसलिए हमने मुकदमा कायम किया। अगर आज ये अहमदी से तायब हो जाए, हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम को गालियां दे, तो हम मुकदमा वापस ले लेते हैं, बल्कि जेल से छुड़ाने में हर तरह कोशिश करेंगे। बाहर आएगा तो उसको हार पहनाएंगे, इस्तकबाल करेंगे। तो ये है इन लोगों की हालत, लेकिन इसके बावजूद ये पक्के मुसलमान चलाने वाले हैं और अहमदी काफिर। झूठ की इनके नजदीक कोई हैसियत ही नहीं है। बस ए मुखालफीन अहमदियत, उस खुदा से डरो जिसके सामने तुम्हारे दौलत, तुम्हारे घमंड, तकबर, तुम्हारी मसाजिद की इमामत, तुम्हारी सियासी पार्टियां, तुम्हारी हुकूमत, तुम्हारी अददी अक्सरियत कोई हैसियत नहीं रखती। हमारा इन तमाम जुल्मों के जवाब में वही जवाब है जो कुरान करीम ने इन आयात में दिया है कि इन्ना हुकवियुन शदीदुल इक़ाब, यकीन वो बहुत ताकतवर और सजा देने में सख्त है। ये जुल्म की इंतहा अब इस हद तक पहुंच गई है कि स्कूलों के अहमदी मासूम बच्चों को कहा जाता है कि तुम मिर्ज़ाई काफिर हो, इसलिए स्कूल में नहीं रह सकते। हाँ, एक ही जरिया है स्कूल में पढ़ने का कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब क़ादियानी अलैहिस्सलाम को गालियां दो। अगर कोई स्कूल का हेडमास्टर या किसी प्राइवेट स्कूल का मालिक कुछ शराफत दिखाने वाला है तो उसे कहा जाता है कि अगर अहमदी बच्चे इस स्कूल में पढ़ेंगे तो हम अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजेंगे और तुम्हारे खिलाफ एहतजाज करेंगे और तुम्हारा स्कूल बंद करवाएंगे। अगर कोई शुरफा इन मौलवियों और फसादियों की बात नहीं मानते तो उनको भी नतज की धमकियां दी जाती हैं। फर्ज के एक फसाद है जो मुल्क में बरपा है और इंतजामिया, सियासतदान
अपने सियासी मकासद और नाअहली की वजह से इन मौलवियों और शिद्दत पसंदों के हाथों खिलौना बने हुए हैं। बस जैसा कि मैंने कहा, चाहे मौलवी हों या मुफाद पर सियासतदान हों या कोई भी हुकूमती एहलकार हो, जो भी इस जुल्म में शरीक है वो याद रखे कि अल्लाह ताला शदीदुल इक़ाब है। यह मज़मून कोई साबका कौमों किस्सा नहीं है, बल्कि जिंदा खुदा के जिंदा होने और सब ताकतों का मालिक होने की आज भी निशानी है। बस हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की दुश्मनी करने वाले और मुखालफत में तमाम हदों को तोड़ने वाले याद रखें कि हक़ और सदाकत का इनकार, और फिर सदाकत भी वो जिसकी पेशगोई आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई और जो कुरान करीम में भी मौजूद है, जिसको बड़े शौक से ये पढ़ते हैं या पढ़ने का दावा करते हैं, इस सदाकत का इनकार करके वो उन्हीं लोगों में शामिल हो रहे हैं जिन्होंने अपने बद अंजाम देखे या जिनके बद अंजाम आने वाली कौमों ने देखे या आने वाली कौमों के लिए इबरत का निशान बने। और फिर इस पर मुस्तज़ाद कि कौन सा गुनाह है जो आजकल ये नहीं कर रहे, अलावा इसके जो अहमदियों पर जुल्म हो रहा है, हर किस्म का गुनाह मुल्क में फैला हुआ है, रिश्वत है, दूसरे हर किस्म के गुनाह हैं, गंद है, गलाजत है, अखलाकी बुराइयां हैं, चोरी हैं, डाके हैं, कत्ल वारत है, पर हर किस्म की बुराई जो है आज हमें नजर आती है। बस क्या ये सब कुछ अल्लाह ताला के गजब को भड़काने वाला नहीं? कुछ तो सोचो गाफिलों। अल्लाह ताला, हमारी तो यही दुआ है कि अल्लाह ताला कौम पर रहम फरमाए। आज अहमदी हैं जिनका यह फर्ज बनता है कि बावजूद तमाम तर जुल्मों के सहने के, फिर भी उम्मत की हमदर्दी के नाते, इंसानियत की हमदर्दी के नाते, जहाँ तक अमली कोशिश हो सकती है उन्हें करनी चाहिए, वहाँ अमली कोशिश करें और साथ ही सबसे बढ़कर दुआओं पर जोर दें। और जहाँ अमली कोशिश नहीं हो सकती, जहाँ हमारी बात सुनने को कोई तैयार नहीं, जहाँ सलाम कह देने से ही मुकदमे कायम हो जाते हैं, वहाँ दुआओं के जरिए से अल्लाह ताला से उम्मत की इस्लाह के लिए भीख मांगें। जैसे कि मैंने कहा, इसमें तो कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को फतह और गलबा अता फरमाना है, क्योंकि अल्लाह ताला हमेशा अपने अंबिया को, अपने भेजे हुओं को गलबा अता फरमाता है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, कतब अल्लाह ला अग़लब अन्ना अना व रसूली इन अल्लाह कवीउन अज़ीज़, कि अल्लाह ताला ने फैसला कर छोड़ा है कि मैं और मेरे रसूल गालिब आएंगे, अल्लाह यकीनन ताकतवर और गालिब। जैसे कि आयत से जाहिर है कि गलबे का फैसला खुदा का है, और गलबे का जो जरिया खुदा ताला ने बताया है या जो दलील दी है गलबे की, वो है खुदा ताला का ताकतवर और गालिब होना। बस इस बात में मोमिनों और मुनकरीन और काफिरों दोनों को, हर फरीक को के लिए सबक है और ऐलान है कि पे गौर करो। मोमिनों को बता दिया कि जब अल्लाह ताला जो तमाम ताकतों का मालिक है और गालिब है, उसने ये फैसला कर लिया है कि उसके रसूल ने, उसने और उसके रसूल ने गालिब होना है, तो फिर तुम अपनी कमजोरी और अददी कमी को ना देखो, ये ना समझो कि हमको हमारी कोई हैसियत नहीं,
अपने ईमानों को मजबूत करो, अल्लाह ताला से लौ लगाओ। जो कर सकते हो इस लौ लगाने के लिए, अल्लाह ताला से ताल्लुक पैदा करने के लिए, वो करो, उसको इंतहा तक पहुंचो। तुम्हें तो उंगली लगाकर गलबा में शामिल किया जा रहा है, बस तुम नेकियों को बजा लाओ, इबादात में ताक हो, जो तुम्हारा मकसद पैदाइश है इबादात, उसमें आगे बढ़ने की कोशिश करो और गलबे का हिस्सा बन जाओ। और मुखालफीन को ये चैलेंज है कि तुम अपनी तमाम तर ताकतों के साथ जोर लगा लो, लेकिन याद रखो कि खुदा ताला कवी और अजीज है। उसका ये फैसला है कि उसके उसने अपने प्यारे को फतह देनी है, गलबा देना है इंशाल्लाह। तो फिर तुम्हारे मकर, तुम्हारे तमाम हीले, तुम्हारी मासूम बच्चों को तंग करने की कोशिशें, तुम्हारी मुलाजमा को तंग करने की कोशिशें, एमडी मुलाजमा को, तुम्हारी कारोबारी एमडी कारोबारी लोगों को तंग करने की कोशिशें, तुम्हारी राह चलतों पर मुकदमे कायम करने की कोशिश, अल्लाह और उसके रसूल के गलबे को रोक नहीं सकते। अगर ये बंदों का काम होता तो बेशक तुम्हारी ताकत काम आ सकती थी, लेकिन ये खुदा का काम है और अंजामकार अल्लाह ताला की तकदीर ही गालिब आती। बस जब अल्लाह ताला ने इन्नल्लाह कवीउन अजीज कहा है तो ये ऐलान फरमाया है कि ये काम मैंने करना है, और यहां तादाद की किल्लत और कसरत, या मालो दौलत की किल्लत या कसरत, या साजो सामान की किल्लत या कसरत कोई हैसियत नहीं रखती। क्या जंगे बदर में या जंगे ओहद में या किसी भी जंग में माल दौलत की कसरत नहीं या नताइज मुतरतब किए थे जो जाहिर हुए? यकीनन नहीं। हाँ, एक बात यकीनन है कि बावजूद खुदा ताला के वादों के, बावजूद खुदा ताला की यकीन दहानियों के, बावजूद खुदा ताला के रोशन निशानों के, अल्लाह ताला के रसूल मामूली जाहिरी कोशिश अपने वसाइल के मुताबिक जरूर करते हैं, लेकिन असली तवज्जो उनकी दुआओं की तरफ होती है। और इसमें सबसे बढ़कर कामिल नमूना हमारे आका मौला हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया। बदर की जंग हमें इसका अजीम नजारा पेश करती है। बावजूद तमाम तर तसलियों और वादों के, आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेचैनी और उस बेचैन कैफियत में दुआएं और हालत जो थी और रिक्त जो थी और एक ऐसी हालत थी जो लगता था जिस तरह बार बार कोई जान करने की हालत हो, बार बार आपकी चादर इस रिक्त की वजह से कंधे से उतर जाती थी जो दुआओं में पैदा हो रही थी। बस जब अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं और मेरे रसूल वाले आते हैं, तो अल्लाह के रसूल भी खुदा ताला में डूबकर इलाही फैसलों का हिस्सा बनने की कोशिश करते हैं और हिस्सा बन जाते हैं। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुव्वत कुश्ती और तरबियत ने वो सहाबा पैदा किए जिनके दिन जंगों में मसरूफ होते थे तो रातें बातों में। दुनियावी लिहाज से देखें तो कोई भी जंग जो मुसलमानों ने लड़ी किसी नस्बत के बगैर थी, कोई नस्बत ही नहीं थी मुसलमानों में और मुखालफीन में दुश्मनों में, लेकिन अल्लाह ताला से ताल्लुक और इबादतों ने उन्हें अल्लाह और रसूल में फनाह होकर
गलबे का हिस्सा बना दिया। ये भी हमें याद रखना चाहिए कि दिन के वक्त भी बावजूद दुश्मनों के हमले के, हमलों के और जंगों के और सख्त हालात के, फर्ज नमाजों से आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कभी गाफिल नहीं हुए। एक मौका ऐसा आया कि दुश्मन के ताबड़तोड़ हमले हमलों की वजह से मुसलमानों को मौका नहीं मिला कि नमाजें पढ़ सकें, और नमाज का वक्त निकल गया और पांच नमाजें जमा करके पढ़नी पड़ी। उस वक्त आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना सदमा था कि आपने दुश्मनों को यह कहकर बददुआ दी कि बुरा हो, हलाक हो दुश्मन, इसकी वजह से हमें पांच नमाजें इकट्ठी पढ़नी पड़ी। बस किसी जानी माली नुकसान की वजह से कभी आप परेशान नहीं हुए, ना दुश्मन के हक में बददुआ दी। अगर ये मौका आया तो सिर्फ इस वजह से कि आज दुश्मन ने हमें वक्त पर इबादत करने का, अपने खुदा के हजूर झुकने का मौका नहीं दिया। बावजूद इसके कि आपका दिल हर वक्त खुदा ताला की याद में रहता था, जिक्र इलाही से जुबान आपकी हर वक्त तर रहती थी, लेकिन फराइज जाया होने का अफसोस आपकी बर्दाश्त से बाहर था। बस हमेशा याद रखना चाहिए कि बेशक अल्लाह ताला के गलबे के वादे हैं, लेकिन अल्लाह ताला से अपने ताल्लुक को निभाने और उसके फजलों को जज्ब करने के लिए इबादतों की तरफ तवज्जो भी बहुत जरूरी है, और बहुत जरूरी है कि इसके बगैर अल्लाह के रसूल की जमात में शामिल होने वाले नहीं कहला सकते। अल्लाह की जमात में वही, रसूल की जमात में वही शामिल होंगे जो अपनी इबादतों की तरफ तवज्जो देने वाले होंगे। बस जब हम मुखालिफीन अहमदियत की सख्तियां देखते हैं तो हमें यह जहन में रखना चाहिए कि अल्लाह ताला के वादों का हिस्सा बनने के लिए हमें उसकी इबादत से कभी गाफिल नहीं होना। नबी और रसूल तो आते ही बंदे का खुदा से ताल्लुक जोड़ने के लिए हैं। अगर हम इस ताल्लुक को जोड़ने वाले नहीं बनेंगे तो फिर नबी की जमात किस तरह कहलाएंगे, उन फतुहात का हिस्सा किस तरह बनेंगे जो नबी और उसकी जमात के लिए मुकद्दर है। यही हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बेइज्जत का भी मकसद था। बस हमें हमेशा इसको सामने रखना चाहिए। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम अपनी किताब किताबुल बरिया के मुकदमे में फरमाते हैं कि दर हकीकत वो खुदा बड़ा जबरदस्त और कवी है जिसकी तरफ मोहब्बत और वफा के साथ झुकने वाले हरगिज़ ज़ाया नहीं किए जाते। दुश्मन कहता है कि मैं अपने मंसूबों से उनको हलाक कर दूं, और बदअंदेश इरादा करता है कि मैं उनको कुचल डालूं, मगर खुदा कहता है कि ऐ नादान, क्या तू मेरे साथ लड़ेगा और मेरे अजीज को जलील कर सकेगा? और दर हकीकत जमीन पर कुछ नहीं हो सकता मगर वही जो आसमान पर पहले हो चुका, और कोई जमीन का हाथ इस कदर से ज्यादा लंबा नहीं हो सकता जिस कदर के वो आसमान पर लंबा किया गया है। बस जुल्म के मंसूबे बांधने वाले सख्त नादान हैं जो अपने मकरूह और काबिल शर्म मंसूबों के वक्त इस बरतर हस्ती को याद नहीं रखते जिसके इरादे के बगैर एक पत्ता भी नहीं गिर सकता। लिहाजा वो अपने इरादों में हमेशा नाकाम और शर्मिंदा रहते हैं, और उनकी बदी से रास्तबाजों को कोई जरर नहीं पहुंचता, बल्कि खुदा के निशान जाहिर होते हैं और खल्कुल्ला की मार्फत बढ़ती है। वो कवि और कादर खुदा अगरचे इन आंखों से दिखाई नहीं देता मगर अपने अजीब निशानों से अपने तई जाहिर कर देता है। पर अगर हम मोहब्बत और वफा से इस कवि और जबरदस्त खुदा के आगे झुके रहे तो दुश्मन का कोई मकर, कोई कोशिश जमात को इंशाअल्लाह नुकसान नहीं पहुंचा सकता।
इसलिए मैंने गुज़श्ता दिनों दुआओं और इबादतों और नफली रोज़ों की ख़ास तारीख की थी कि अब दुश्मन जो अपनी तमाम तर ताकतों के साथ अहमदियत पर हमला कर रहा है, हमारा सबसे बड़ा और मौसर ज़रिया इसके मुकाबला करने का दुआएं हैं। अहमदियत की मुखालफत अब जो बैनुल अक़वामी शक्ल अख्तियार कर चुकी है, ये जहां इस बात का इजहार है कि अल्लाह ताला अपने गलबे के इजहार के लिए पहले से बढ़कर अपने जलवे दिखाना चाहता है और दिखाएगा इंशाल्लाह, वहां दुनियाए अहमदियत को भी इस तरफ मुतवज्जह होना चाहिए कि हमने सबसे ज्यादा अजीज और प्यारा अपनी इबादतों को रखना है, अल्लाह ताला से ताल्लुक और मोहब्बत को पहले से बहुत ज्यादा बढ़ाना है। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। एक बात और कहना चाहूंगा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का एक इल्हाम है कि बात 11 अहमदी अपने तौर पर अंदाजे लगाते रहते हैं, मुझे भी लिखते रहते हैं इस बारे में। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया है, मैं नहीं जानता कि 11 दिन 11 हफ्ते या 11 महीने या 11 साल। फरमाया कि इस अरसे में मेरी बरियत का निशान जाहिर होगा। आज क्योंकि 11 नवंबर है और नवंबर भी 11वां महीना है और 2011 है, इसलिए हम भी अपने अपने ख्याल के मुताबिक सोचते हैं। बहरहाल अगर कुछ इस 11 में मुकद्दर है जो आज की तारीख और आज के महीने और आज के साल में है, तो इंशाल्लाह ताला वो जरूर जाहिर होगा। लेकिन ये याद रखना चाहिए कि बहुत से इलामात हैं जिनमें अल्लाह ताला की मदद, ताईद और नुसरत, रहमानियत के जलवे दिखाने का बख्तातन के लफ्ज का वादा है, यानी ये सब कुछ अचानक होगा। बईद नहीं कि इन तारीखों से, आज की तारीखों से, आज के दिन से, इस महीने से, इस साल से इस तकदीर का अमल शुरू हो जाए। लेकिन बाज़ दफ़ा खुद ही अंदाजे लगाकर, बाज़ जो कमज़ोर तबाएँ हैं नताइज मरतब करके, अगर उस तरह वाकया ना हो जिस तरह वो अंदाजे लगा रहे होते हैं, तो मायूसी की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं या अल्लाह ताला की तरफ जो तवज्जो है उसमें कमी हो जाती है। मोमिन का ये शेवा नहीं है कि कभी मायूस हो, गलबा यकीनी है और ये अल्लाह ताला की तकदीर है, इंशाअल्लाह ताला वो होकर रहेगा, बल्कि हो रहा है। दुश्मन के मुखालिफीन दुश्मन की जो मुखालफतें हैं और मुखालफीन अहमदियत के जो हालतें हैं, जिस तरह वो हवास बाख्ता हुए हुए हैं और हो रहे हैं, ये अल्लाह ताला के गलबे की तो दलील है। इस ज़माने में एक बात यह भी बता दूं कि हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी कादियान से हिजरत के वक्त का एक वाक़या लिखा है कि किस तरह हिजरत हुई, वो फैसला करना बड़ा मुश्किल था, हिजरत पर गौर हो रहा था। तो आप लिखते हैं कि मैं बयान फरमाते हैं कि मैं इल्हामात का मुतालिया कर रहा था हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम के, तो उस वक्त ये इल्हाम भी मेरे सामने आया बात क्या रहा, और मैंने समझा कि ये तो यकीनी बात है कि हिजरत होनी है। फिर कुछ ट्रांसपोर्ट वगैरह के मसाइल सामने आए, उस पर भी तारीखों की वजह से इसी 11 तारीख पर गौर हो रहा था। फिर जो आखिर में इंतज़ाम हुआ बड़ी तगड़ा के बाद, उसमें दोबारा रोक पड़ने शुरू हो गई, और जिस दिन जाना था उस दिन भी रोक पड़ने का अमूमन आसार जाहिर हो रहे थे। 10 बज गए, रज़ मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने कहा कि वो जो इंतज़ाम था अब तो लगता है कि मुश्किल है, लेकिन हज़रत मुस्लिम फरमाते हैं कि मेरे जहन में ये बात 11 का इल्हाम था और मैं समझता था कि शायद 11 बजे के बाद हो, चुनाचे अचानक
अल्लाह ताला ने गुस्मान पैदा फरमाए, वो भी सब कुछ अचानक हो गया और 11 बजे के बाद वो इंतजाम मुकम्मल हो गए और ये तारीखी हिजरत जो कादियान से पाकिस्तान की तरफ हुई वो वाकया हुई। लेकिन और रंग में भी कई जगह ये इल्हाम पूरा हो चुका है। ये डिक्टेटरी जो अहमदियत को खत्म करना चाहता था, अहमदियत को जड़ से उखाड़ फेंकना चाहता था, उसकी हुकूमत खुद जड़ से उखड़ गई और एन 11 साल के बाद उखड़ गई। बाद और भी मौके हैं जैसा कि मैंने कहा जिस पर ये चश्मा हो सकता है इल्हाम, लेकिन पेशगोइयां इल्हामात बार बार पूरे होते हैं। इसलिए मजीद और वाज़े और रोशन निशानों की हमें उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन ये भी याद रखें कि इस इल्हाम के साथ फारसी का यही इल्हाम भी लिखा है कि बर मुकाम फलक शुदा या रब खैर उम्मीद देहम मदार अजब। फरमाते हैं कि खुदा ताला मुस्लिम फरमाते हैं कि खुदा ताला फरमाता है कि तेरी दुहाई अब आसमान पर पहुंच गई है, अब मैं अगर तुझे कोई उम्मीद और बशारत दूं तो तवज्जो मत कर, मेरी सुन्नत और मोहब्बत के खिलाफ नहीं। बात 11 इंशाल्लाह फरमाया इसकी तफहीम नहीं हुई। बस यहां फिर दुआ का मज़मून बयान हुआ कि दुहाई आसमान पर पहुंचना, हमें बड़ी शिद्दत से दुआओं की तरफ तवज्जो करनी चाहिए। जैसा कि पहले मैंने कहा, इसलिए दुआओं की तरफ तवज्जो दिलाई थी कि इस शिद्दत से दुआएं करें कि दुहाई की तरह आसमान पर पहुंचे हमारी दुआएं और अर्श के पाए हिलें और फिर हम फतवाहात के जल नज़ारे देखें इंशाअल्लाह ताला और दुश्मन को नगुसार देखें। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी पहले से बढ़कर दुआओं की तौफीक अता फरमाए। नमाजों के बाद आज भी मैं दो जनाजा गायब पढ़ाऊंगा, एक तो है हमारे दरवेश हैं कादियान के गुरम चौधरी मोहम्मद सादिक साहब नंगली, इब्न मुकर्रम वरियाम दीन साहब नंगली, ये 29 अक्टूबर को गिर गए थे, कूल्हे की हड्डी टूट गई, दिल की तकलीफ भी थी, इलाज वगैरह होता रहा, लेकिन बहरहाल 5 नवंबर को इनकी वफात हो गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब दरवेशी की तारीख की तो आप अभी छोटे थे, लेकिन आपने इस तारीख पर बड़े इखलास के साथ लबैक कहा और आखिर दम तक पूरी वफा के साथ इस सेहत को निभाया। आप मरकजी दफातर में खिदमत बजा लाते रहे। इलाहाबाद अज़ीम कादियान में जमात की बहुत सी ऐसी ज़मीनें जो गैर हमवार थे उन्हें हमवार करने की भी तौफीक पाई। आप एक हमदर्द ज़हीन और मुखलिस कारकुन थे, आपको खिदमत खल्क का बहुत शौक था। दूध सब्जियां फल और अनाज वगैरह चूंकि घर का होता था इसलिए आप मुख्तलिफ घरों में बिला मुआवजा कुछ ना कुछ रोजाना भिजवाया करते थे। जलसा सालाना कादियान पर आने वाले मेहमानों का भी बहुत ख्याल रखते थे, उनके आराम और खाने पीने के लिए अपनी ताकत से बढ़कर खर्च किया करते थे। इंतहाई मिलनसार, गरीब परवर, साबिर और शाकिर, सौम सलात के पाबंद मुखलिस इंसान थे। औलाद की बेहतरीन रंग में तरबियत फरमाई। मुसमूसी थे, इनके पसमानगान में 4 बेटे हैं जो इनके यादगार हैं। आपके एक बेटे गर्म डॉक्टर मोहम्मद आरफ साहब जो हसनाना और नाजर बैतुलमाल खर्च थे गुज़श्ता साल वफात पा गए थे। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और अपने। दूसरा जनाजा है मुकर्रम अहमद यूसुफ अल खबूरी साहब शहीद शाम का, ये शाम के अरब दोस्त हैं, इन्हें गुज़श्ता माह शहीद कर दिया गया जो वहाँ आजकल फसाद हो रहे हैं उसमें शहीद हुए। वाकया इनका इस तरह पेश आया कि 31 अक्टूबर को असर के वक्त काम से घर आ रहे थे, जिस इलाके से उन्होंने गुजरना था वो नहायत फसाद ज़्यादा इलाका है जहाँ वक्तन फ़क्तन गोली चलती रहती है। शहीद मरहूम ज़रा ऊँचा सुनते थे, बाज़ लोगों ने इनको इस तरफ गुजरने से मना किया, लेकिन मालूम होता है कि ऊँचा सुनने की वजह से इनकी बात नहीं समझ पाए और वहाँ से गुजर गए। जब जा रहे थे तो इनके सर में गोली लगी और मौके पर ही शहीद हो गए। 1976 में पैदा हुए थे,
और मामूली तालीम थी प्राइमरी तक, मेहनत मजदूरी करते थे, अभी शादी नहीं हुई थी। 10 साल से ज्यादा अरसा कबल उन्हें अहमदियत की तबलीग पहुंच चुकी थी, तमाम बैत की तौफीक उन्हें गुज़श्ता साल नवंबर में मिली, तकरीबन 1 साल पहले। शहीद मरहूम के एक भांजे मुकर्रम यूनुस साहब बयान करते हैं कि मरहूम मुझसे जमात के बारे में बड़ी मौसर गुफ्तगू किया करते थे, चनाचे इनकी बातें सुनकर मैंने इनसे पहले बैत कर ली और उन्हें 1 माह बाद बैत की तौफीक मिली। इस तरह मरहूम की बहन और भांजियों ने भी इनकी तबलीग से बैत कर ली। शहीद मरहूम बैत से कबल अलवी फिरके से ताल्लुक रखते थे और बावजूद है कि इन पर बड़ा प्रेशर था, उन्होंने बड़े इखलास और सिद्क से बैत की, जमात के हर प्रोग्राम में शामिल होते थे। मरहूम बड़े आला अखलाक के मालिक थे, तबीयत में सादगी और दूसरों की मदद का जज्बा नुमाया था। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए, मगफरत का सलूक फरमाए। इन दोनों के जनाजे जुमे के बाद इंशाल्लाह होंगे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.